क्या आपने कभी ये नोट किया है कि यॉर्निंग यानी जमाई जब भी आप लेते हैं या आपके इर्द-गिर्द कोई जमाई ले तो आपको भी जमाई आ जाती है। इसे कहते हैं कि ये कंटेजियस है, यानी ये एक दूसरे की वजह से दूसरे लोगों में फैलती है और ये स्पेशली तब आपको ज़्यादा आएगी जब आपका कोई बिलव्ड यानी आपसे कोई प्यार करने वाला आपका जो करीबी साथी है अगर आपके सामने जमाई लेगा, तो आपको भी जमाई आ जाएगी। इसकी 2 थ्योरीज़ हैं, एक तो ये कहा जाता है कि ये एक इमोशन का एक्सप्रेशन होती है और दिमाग के वो हिस्से एक्टिवेट हो जाते हैं जब आपके सामने कोई जमाई लेता है, जो आपके इमोशन से उसको कनेक्ट करते हैं। दूसरी इसकी थ्योरी ये है कि मिरर न्यूरॉन्स होते हैं हमारे दिमाग के अंदर और जब वो एक्टिवेट होते हैं, तो जिन लोगों से हम प्यार करते हैं, जिन लोगों के हम ज़्यादा करीब होते हैं, उनकी हम हरकत को नकल करते हैं और ये माँ के पेट के अंदर ही बच्चा जो है वो यॉर्निंग शुरू कर देता है और ये जो यॉर्निंग है, ये कंटेजियस होती है।